ये देखो ऐसा करना पड़ा आदमी को जेसीबी से क्योंकि किसी समस्या के देखो कारण भाई, आदमी का कभी-कभी जेसीबी ऐसा भी ऑटोमेटिक होता स्टार्ट है। होकर गोल गोल घूमने लगता है, जिस वजह ये देख सभी लोग लेकिन हैरान हो आप जाते हैं देखो और एक कि दूसरे से बताने ये लगते लोग हैं कि कितनी अब इस मेहनत मशीन कर को रहे ये हैं इसको आदमी बंद बंद नहीं करने कर के पाएगा, लिए। जिसे सुनकर जेसीबी वाले को बहुत बुरा लगा। लेकिन अगर जेसीबी वाला मशीन को बंद नहीं करता उसका फ्यूल तो खत्म ही होता और कई लोगों का घर भी गिर बिल्कुल। जाता, इसलिए जेसीबी वाला रिस्क लेता और नुकसान जैसे भी ही हो जेसीबी सकता का है, फार सही घूमकर बात है। इधर से उधर जाता वैसे ही वो जेसीबी का गेट खोलकर अंदर जाने की कोशिश करता और वो जा नहीं पाता क्योंकि मशीन काफी तेज घूम रही, लेकिन जेसीबी वाला भी अपने जिद पर आ जाता और भाई आखिरकार इसकी रिस्क मेहनत लेकर के लिए मशीन को लाइक बंद बनता करता है। और ये सब देखने के अभी बाद देखना जेसीबी ये वाले को लास्ट किसी ने चला ही जाता है।